तो एक वीडियो अभी जम्मू से काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है, जहां पर कुछ लोग एक सोल्जर का जान बचाते हैं। तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख लो। भारत माता की भारत माता की तो जम्मू में बाढ़ आने के कारण ये सोल्जर लोगों को सेव कर रहे थे, तभी ये खुद भी फंस जाते हैं, तो कुछ लोकल लोग इनको सेव करते हैं। तो सच में काफी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि आफ्टर ऑल एक सोल्जर वो भी इंसान होते हैं जो कि हमारी मदद के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। कभी उनको भी मदद पड़ सकता है। तो सच में ये काफी एक अच्छा चीज देखने को मिलता है।